और ये देखिए कितना ब्यूटीफुल नज़ारा है यार यहाँ पे। और वो देखिए वहाँ पे आपको पूरा औरंगाबाद दिख रहा होगा, क्या कितना बढ़िया है औरंगाबाद का। और वो देखिए लेक के सामने वंटरी हिल। और राइडर ने अभी पूरा पिकअप पकड़ लिया है, तो मैं भी थोड़ा सा लेता हूँ ज़्यादा, तो ज़्यादा नहीं, 80 बहुत हो गया मेरे लिए। दे आर गोइंग 100 की स्पीड पे है वो, और मैं 80, और मैं 80 के ऊपर नहीं जाना चाहता हूँ, क्योंकि एक रीज़न है मेरा पर्सनल रीज़न, तो दैट इज़ द रीज़न। तो 80 की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है वैसे तो। और यहाँ पे हवा बहुत ज़्यादा है एक्चुअली। और देखिए कितनी आराम से जाती है 80 के ऊपर। और ये देखिए औरंगाबाद का नज़ारा यार, क्या दिखता है यहाँ से, कमाल। और देखो सामने आपको दिख रहा होगा सोलापुर, सातारा, बीड़, सातारा, तांडा। ये देखिए संभाजी नगर। तो मैं स्लो ऐसे जा रहा हूँ क्योंकि मुझे ब्लॉग भी बनाना है एक्चुअली। जाएंगे ऊपर से। लास्ट टाइम आपको पता होगा मेरे एक वीडियो में राइड पे गया था, तब मेरी बाइक जो चीज़ हो गई थी 80 के ऊपर जाने के बाद, क्योंकि शायद ऑयल कम हो गया था इसके वजह से। तो इस बार मैं वो रिस्क नहीं लेना चाहता, इसलिए मैं 100 के 80 के ऊपर नहीं लेके जा रहा हूँ। तो आप समझ सकते हो। ठीक है, थोड़ा स्लो हो जाएगा, मैं थोड़ा लेट पहुँचूँगा, बट कोई नहीं, गाड़ी अच्छी रहनी चाहिए और ख़ुद भी सेफ रहना चाहिए। फुल स्पीड। और ये वाला जो वीडियो मैं स्पेशल आपके लिए रखूँगा साउंड के लिए, प्योर साउंड। ओके। और क्या बढ़िया हाईवे है यार। शायद मैं रास्ता भूल गया हूँ क्या? नहीं नहीं, आई थिंक बराबर या नहीं, बराबर शायद सामने है, शायद सामने ही है। हाँ सामने से नीचे है। लेट्स गो फिर भी। आई थिंक अब नहीं होगी शायद चौक, लेकिन भी ओके। तो यहाँ से अभी लेना है मुझे नीचे बराबर। ओके, तो यही वाला रास्ता है, यहाँ से हम जाएंगे नीचे देवलाई की तरफ। चल चल। ओके, तो ये देखो ये होता है राइडिंग स्पिरिट। एक्चुअली राइडर्स रुकते हैं एक दूसरे के लिए, अगर कोई पीछे छूट जाए तो ये कारण होता है। यहाँ से थोड़ा संभाल के आना पड़ेगा कि कभी वो से आंग पे आ सकता है, इसीलिए।